ओम नमः शिवाय। जय महाकाल, जय गुरुदेव। वेलकम टू माय चैनल सतीश शर्मा योगा हेल्थ। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। गुरुदेव परम पूज्य श्री श्री रविशंकर जी कहते हैं कि नेचर हमें वो सब देती है जिसकी हमें हमेशा ज़रूरत होती है, और जो हमारा है वो हमसे कोई छीन नहीं सकता। जो हमारे आत्मविश्वास के साथ जिस चीज़ को पाना चाहते हैं। तो आइए आज नेचर के ऊपर ही बात करते हैं। पूरे भारतवर्ष में इस समय नेचर काफ़ी ठंडा, कोल्ड और काफ़ी बढ़िया है, लेकिन इसी वातावरण में हमें सर्दी, जुकाम, कफ इन सब का बहुत ही सामना करना पड़ता है। क्योंकि मुझे भी थोड़े समय पहले सर्दी हुआ, मैं सोचा क्यों नहीं इसके ऊपर ही एक बात करें कि अगर हमें कफ हो रहा है, सर्दी हो रहा है, तो उसे हम कैसे उससे निजात पा सकते हैं, कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। कभी कभी ऐसा भी होता है कि कुछ मेडिसिन लेने के बाद भी एंटीबायोटिक्स भी काम नहीं कर रही हैं, क्योंकि इतना हैवी कफ, कोल्ड फीवर आपको जकड़ लेता है कि उतना जल्दी आप उससे बाहर नहीं निकल पाते हो। तो चलिए आज देखते हैं कि ऐसी कौन सी मुद्रा, ऐसी कौन सी प्राणायाम है जिसके थ्रू हम बहुत ईजिली इस सर्दी से, कफ से निजात पा सकते हैं। तो इस मौसम का आनंद भी लीजिए। बहुत ही अच्छा माहौल, अच्छा मौसम चल रहा है सर्दी वाला, और इसके साथ हम प्राणायाम का भी लुत्फ लेते हैं। तो हियर द प्राणायाम। इस तरह से हमारी सारी उंगलियों में जो जादू है उसको हम देखेंगे कैसे करना है। इस प्राणायाम को हमने सूर्य मुद्रा की हुई है। सूर्य मुद्रा यानी कि जो रिंग फिंगर है हमारा, रिंग फिंगर, इसको हम पूरा यहाँ पे अंगूठे के एकदम नीचे लेके आते हैं, बेस के पास, और फिर अंगूठे को यहाँ से ऐसे दबा देते हैं, ऊपर से प्रेस करते हैं। तो सबसे पहले जो है रिंग फिंगर, इसे हमें अंगूठे के नीचे बेस पे लेके आना है और इस तरह से हमें दबा देना है। अंगूठा जो है वो हमारा अग्नि तत्व है और रिंग फिंगर जो है वो पृथ्वी तत्व है, यानी कि अर्थ एलिमेंट ऑफ आवर बॉडी। जब ये दोनों इस तरह से होते हैं तो इसको सूर्य मुद्रा कहा जाता है। इसके बाद फिर हमें जो छोटी उंगली है और स्पेस जो मिडल फिंगर है, इन दोनों को भी हमें आपस में ऐसे लेना है, इस तरह से। ये देखिए, ये ऐसे होगा। अब आप अगर देखोगे ध्यान से तो जो रिंग फिंगर है वो ऐसे है, इस प्रकार अंगूठा दबा हुआ है। अब आपको अपनी उंगलियों को इस तरह से एडजस्टमेंट करना है कि जो छोटी उंगली है, जिसे हम अर्थ एलिमेंट और जल दोनों हमारा जो रिप्रेजेंट होता है, वो दोनों एक दूसरे को टच करने चाहिए। तो इस तरह से ये हो जाएगा। ये स्पेस हुआ, ये ऐसे। बीच की उंगली को भी हमने इस तरह से ऐसे टच कर दिया, तो इस तरह से अभी पूरी मुद्रा बनेगी ये। अब यहां पे आपका जल, थल, अग्नि और आकाश, ये तत्व मिलके इस तरह से मुद्रा बन जाएगा, जो हमारे कफ को काफी नियंत्रण में रखेगा। ठीक इस प्रकार फिर से एक बार देख लेते हैं कैसे करना है इसे। ये आपका रिंग फिंगर जो है पृथ्वी तत्व, ये अंगूठे के नीचे आप जितना बेस में लेके जा सकते हो वैसे लेके जाना है, और अंगूठा यानी कि अग्नि तत्व को उसके ऊपर ऐसे प्रेस कर देना है, इस तरह से ऐसे दबाना है। फिर जो ये छोटी उंगली है, जल को जो हमारा रिप्रेजेंट करती है, उसे हमें टच करना है, और उसके बाद में फिर इस प्रकार आपको स्पेस को, जो हमारे मिडल फिंगर है, आकाश तत्व, वो जो रिप्रेजेंट करती है, उसे भी हमें इस तरह से ऐसे टच कर देना है। अब ये इस तरह से आपको अपने घुटनों पे ऐसे रख लेना है, और सिर्फ आपका वायु जो रिप्रेजेंट कर रहा है, एयर एलिमेंट्स, वो उंगली सीधी होगी इस तरह से, और आंखों को अपने बंद रख करना है।
और अपने ब्रेथ को ऑब्जर्व करना है। अब पूरे ध्यान को अपने फेफड़े के पास लेके जाना है, लंग्स के पास। पूरा ध्यान फेफड़े के पास आ जाएंगे, लंग्स के पास आ जाएंगे। पहले सांस को अपने नॉर्मल होने दें और उसके बाद उज्जयी ब्रेथ लेना है आपको, यानी गले से सांस को खींचना है, भरना है। आपको पूरा ध्यान अपने फेफड़े पे रखना है। फेफड़े को पूरा उज्जयी ब्रेथ से भरना है, यानी कि गले वाली सांस से खींचते हुए फेफड़े को भरना है और 2 सेकंड के लिए वहां पे रुकेंगे और फिर धीरे से एक्सेल करेंगे नाक से ही। मैं फिर से बता रहा हूं, देखिए मैं फिर से सांसों को खींचूंगा गले से और पूरे फेफड़े को, पूरे लंग्स को भरूंगा। आराम से भरना है। देखिए मैं अभी स्टार्ट कर रहा हूं। इस तरह से आपको लगभग 7 से 8 बार करना है। पूरा ध्यान अपने लंग्स के ऊपर रखेंगे, फेफड़ों के ऊपर। जिस मुद्रा में आप बैठे हो उसी मुद्रा में रीढ़ की हड्डी सीधी रखनी है। फिर से पूरा का पूरा ध्यान लंग्स के ऊपर लेके जाएंगे, फेफड़ों के ऊपर, और गले से सांस को खींचना है। मैं वापस से खींचने जा रहा हूं। बहुत ही ध्यान से देखना है आपको और धीरे से खींचना है। लंबी गहरी सांस खींचना है, फेफड़े को भरना है और 2 से 5 सेकंड वहां आपको रुकना है और फिर धीरे से एक्सेल करना है। फिर से देखिए एक बार। फिर उसके बाद जब 4 से 5 बार आपका हो जाए, फिर पूरे ध्यान को वापस से फेफड़े के पास रखते हुए सामान्य तरीके से सांस लेना है और पूरा ध्यान अपने मुद्राओं पे लेके जाना है। जिस प्रकार हमारी मुद्रा है, छोटी उंगली जो हमारे जल को, वाटर एलिमेंट्स को रिप्रेजेंट करती है, थंब के ऊपर पूरा ध्यान, अंगूठा जो हमारे फायर एलिमेंट्स को रिप्रेजेंट करती है, मिडिल फिंगर आकाश तत्व जो हमारे स्पेस एलिमेंट्स को रिप्रेजेंट करती है। पूरे ध्यान को वहां पे लेके जाके और इसी मुद्रा में थोड़ा सा रेस्ट करते हुए फिर से उज्जयी ब्रेथ लेंगे हम। उज्जयी प्राणायाम मैंने पहले भी बताया आपको, आप देख सकते हो पिछले वीडियोस में। और फिर से एक लंबी गहरी सांस, पूरा ध्यान फेफड़ों के ऊपर और फेफड़े को भरेंगे। तो इस प्रकार आपको करना है लगभग 7 से 8 बार। उज्जयी ब्रेथ मैंने पहले ही बताया आपको कि उज्जयी ब्रेथ जो है आपको गले से सांस को खींचना होता है। हालांकि सांस नाक से ही आती है, बट आपको जो खींचना है गले से खींचना है। फिर पूरा ध्यान अपना लंग्स के ऊपर रखेंगे, फेफड़ों के पास में। 2 से कम या 5 सेकेंड मैक्सिमम आपको रुकना है और फिर धीरे से आपको एक्सेल करना है, धीरे धीरे। फिर रुकना है, फिर फेफड़े को भरना है। ये प्रोसेस कम से कम 7 से 8 बार करना है। और आप देखोगे उसी टाइम जो भी आपको थ्रोट में, गले में इन्फेक्शंस ऐसे फील होगा, जैसे भी मुझे थोड़ा लग रहा था,
तो वो खराश जो होती है गले के अंदर वो धीरे धीरे खुलना चालू हो जाती है और बहुत ही इफेक्टिव है ये। देखिए कुछ चीज़ें ऐसी हैं, अभी कफ या कोई भी बीमारी आती कहाँ से है, शरीर के अंदर ही उत्पन्न हो रही है। तो जब जो चीज़ जहाँ से उत्पन्न हो रही है वहीं से ख़त्म भी होगी। हमें खाली सिस्टमैटिकली उस चीज़ को करना है। तो इजी बहुत है, इस चीज़ को आप करिए। और जब भी आपको सर्दी जुकाम ऐसा लगे, ये प्राणायाम आपको करना ही है जो मैंने बताया है। इट्स वेरी इजी। सूर्य मुद्रा, ये दोनों अंगूठे को इसको ऐसे दबा लेना है, छोटी उंगली को, और अंगूठा और स्पेस एलिमेंट्स दोनों आपके ऐसे टॉप में ऐसे मिल जाएंगे और आप देखोगे तो ये इस तरह से ऐसा होगा, दिस वे। सब एक दूसरे से टच है और फिर उंगली को सीधी रखते हुए ऐसे बैठना है और इसी में आपको जय ब्रेथ लेना है और छोड़ना है। तो जितनी बार आप लेंगे और छोड़ेंगे, आप देखोगे तो बॉडी के अंदर बहुत ही आपको रिलैक्सनेस, बहुत ही रिफ्रेशमेंट मिलेगा, काफ़ी रिलैक्स आप फील होगे। सर्दी जो है वो शरीर में से धीरे धीरे आपके जो जकड़ के रखी हुई सारे नसों को काफ़ी आपको रिलैक्स करेगी। अगर आप ये नहीं कर सकते हो तो यू कैन डू द कपाल भारती। कपाल भाती आप करो अगर आप उज्जयी ब्रेथ नहीं ले सकते हो। इसी मुद्रा में आपको कपाल भारती करना है, जो आपको पता है कि सांस बाहर और पेट अंदर। आप ये कर सकते हो और उसके बाद में फिर जैसे ही कपाल भारती होता है कम से कम 5 मिनट करना है आपको। उसके बाद फिर आप नाड़ी शोधन कर लीजिए तो बहुत इफेक्टिव होगा। नाड़ी शोधन के टाइम पे आपका मुद्रा चिन्ह मुद्रा हो जाएगा इस तरह से। खाली कपाल भारती के टाइम पे आपको ये कफ का जो मुद्रा है वो बना के रखना है। तो इस मुद्रा का पूरा लाभ उठाइए और इसे करिए, क्योंकि सर्दी जो है मौसम अभी तक टेम्परेचर पूरे भारतवर्ष में कम ज़्यादा हो रहा है। नॉर्थ साइड में तो बारिश भी हो रही है। सो इट्स वेरी यूजफुल टू डू दिस मुद्रा एंड प्राणायाम एंड गेट rid ऑफ फ्रॉम ऑल द टाइप ऑफ कफ एंड फीवर। तो इसका लाभ उठाइए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। मुझे भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। आई एम गेटिंग मेनी फीडबैक फ्रॉम माई व्यूअर्स। आप लोग का व्यूज मुझे फीडबैक मिल रहा है कि बाकी के सब प्राणायाम मुद्रास करके आपको बहुत ही बेनिफिट मिल रहे हैं, स्पेशली फ्रॉम द यूके, कनाडा, फ्रांस एंड बैंकॉक। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग मी एंड आपकी फीडबैक मुझे इंस्पायर करती है टू मेक द ऑल दिस वीडियोस। सो स्वस्थ रहिए, कीप हेल्दी, कीप स्माइलिंग, कीप ग्रोइंग। क्योंकि जब हम स्वस्थ रहेंगे और मस्त रहेंगे तो ही हर एक चीज़ का आप अनुभव कर सकते हो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग मी। जय हिंद, जय महाकाल, जय गुरुदेव। मिलते हैं जल्दी। थैंक यू सो मच।